हेलो दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं बूडेकार्ड रेस्पुल की। इस रेस्पुल के बारे में हम विस्तार से जानें उससे पहले आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, बूडेकार्ड रेस्पुल एक तरह की दवा है जिसे नेबुलाइजर मशीन के जरिए सांस के रूप में दिया जाता है। इसमें बुडेनोसाइड नामक दवा होती है जो एक प्रकार का स्टेरॉइड है। यह दवा दमा, अस्थमा, सांस लेने में दिक्कत, खांसी के साथ घबराहट, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस इस समस्याओं में दी जाती है। इसे आप किसी भी डॉक्टर की सलाह से उपयोग में ले सकते हैं। थैंक यू।